ब्रो, तू हजारों व्यूज लूज कर रहा है सिर्फ इसलिए क्योंकि तेरे वीडियोस का साउंड सही नहीं है। ये साउंड इफेक्ट्स तेरी वीडियो को तुरंत सिनेमैटिक बना देते हैं। शार्प कट्स, इंटेंस मोमेंट्स, स्मूथ ट्रांजिशंस। चाहे बाइक रील हो, ट्रैवल व्लॉग हो या शॉर्ट फिल्म, सही ऐसा इफेक्ट्स ही वो चीज है जो पहले 3 सेकंड में अटेंशन पकड़ लेती है और लोगों को एंड तक चिपका के रखती है। और बेस्ट पार्ट, तुझे खुद सर्च करने की जरूरत भी नहीं, सब रेडी पैक में मिलता है। क्रिएटर्स ऑलरेडी ये ऐसे इफेक्ट्स यूज करके वायरल हो रहे हैं। तू अभी भी स्क्रॉल कर रहा है या गेम में आने वाला है? 200 से अधिक प्रोफेशनल साउंड इफेक्ट्स का पैक ले ले, लिंक पिन्ड कमेंट में है।